हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल प्राची टिप्स एंड ब्लॉग्स में। तो कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। ये हर मदर इस चीज़ से ज़रूर गुजरेगी, उसको इस चीज़ की ज़रूर नीड पड़ेगी, इसलिए मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। क्योंकि अभी मेरा बेबी जो है अभी, उसके साथ जो मैं अभी कर रही हूँ वो चीज़ आपके साथ मैं शेयर करूँगी। शायद आप भी उसको फेस कर रही हो उस चीज़ को। तो आज हम बात करने वाले हैं बेबी की खांसी जुकाम और बेबी के को जो कफ हो जाता है, कफ वाली जो खांसी हो जाती है, उससे रिलेटेड मैं आज आपसे बात करने वाली हूँ। आज मैं आपको कुछ ऐसी 2 से 3 चीज़ें ऐसी बताऊँगी जिससे कि आप अगर बेबी को वो यूज़ करती हैं तो उससे ज़रूर फ़ायदा होगा और मात्र 2 से 3 दिन में आपका बेबी का कफ निकल जाएगा और उसकी खांसी में भी आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए इस वीडियो को करते हैं शुरू। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन को हिट करना ज़रूर, क्योंकि अगर मैं जो भी वीडियो लेके आऊँगी वो आपके पास पहुँचेगा, आप उसे वॉच कर पाएंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो गाइस, सबसे पहले मैं बात करूँगी, अगर आपके बेबी को खांसी हो रही है तो उसका एक मैं घरेलू उपाय बताऊंगी आपको, जो मैं अपने बेबी के साथ अभी उसे दे रही हूँ। वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अगर आपका बेबी 0 से 6 मंथ का है या 0 से 1 ईयर तक का है आपका बेबी, तो आप ये चीज़ें यूज़ कर सकती हैं। आपकी बेबी की खांसी चुटकियों में दूर हो जाएगी। 2 दिन लगेंगे उसकी खांसी को दूर होने में। तो वो चीज़ है जो सबके घर में, हमारे किचन में पाई जाती है। तो वो चीज़ है, मैं ये आपको दिखा रही हूँ। मैंने अपने बेबी की एक डिब्बी बना ली है, उसमें मैं ये सारी चीज़ें रखती हूँ। कभी भी मुझे इंस्टेंट ज़रूरत पड़ जाती है तो मैं इन चीज़ों का यूज़ करती हूँ। मैं यूज़ कर रही हूँ, उससे मुझे फ़ायदा है, इसलिए मैं आपके साथ ये चीज़ शेयर कर रही हूँ। अगर आपके बेबी को खांसी है तो आप क्या करिए, आप सौंठ जो होती है, सबके घर में होती है, ये सौंठ आप ले लीजिए और आप पत्थर का जो पटा होता है जिस पे हम लोग खाना बनाते हैं, तो आप उसमें ले लीजिए। और देसी घी अगर आपके पास हो तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आपके पास डालडा है तो आप उसमें भी इसको यूज़ कर सकती हैं। देखिए, मैंने इसको यूज़ कर रखा है। तो आपके बेबी को अगर खांसी है तो आप इसको जो सौंठ होती है, सौंठ को आप हल्का सा घी लगा के उसको घिस लीजिए और बेबी की रीढ़ की हड्डी में जो बैकबोन होती है, आप उसको इससे मसाज करिए। उससे क्या होगा, अगर आप दिन में 2 बार करती हैं तो आप 2 दिन में ही देखेंगे। अगर आप 4 टाइम करेंगी, दिन में 2 बार करेंगी और 2 दिन तक आप लगातार करेंगी, तो आपके बेबी को खांसी से बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। इसके साथ आप जायफल भी लगा सकती हैं, जो दक्खनी जायफल होता है। देखिए, मैं यूज़ कर रही हूँ इसको, आप देख रहे होंगे। ये बहुत छोटा वाला जायफल जो होता है, छोटा वाला वही दक्खनी जायफल होता है। तो आप इसको घी में लगा के, आप इसको भी घिस के आप अपने बेबी की चेस्ट पे लगा सकती हैं। इससे क्या होगा, बेबी की खांसी दूर हो जाएगी। आप बेबी के हथेलियों पे, आप यहाँ पे हल्का सा पैरों के तलवों में आप ऐसे करके बेबी को लगा सकते हैं। इससे बेबी की सर्दी दूर हो जाएगी, बेबी को खांसी नहीं होगी। और आप सौंठ उसके बैकबोन में आप लगा दीजिए, उससे बेबी को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। अगर आपके बेबी को कफ है, खांसी भी हो रही है, उसके साथ कफ है, घर घर की आवाज़ आ रही है, तो 2 चीज़ें मैं आपको ऐसी बताऊंगी जो बहुत बहुत ज़्यादा आपके बेबी को रिलीफ देंगी। बहुत अच्छी चीज़ें हैं, होममेड हैं, आपको डॉक्टर के पास जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप 3 दिन तक देख लीजिए। अगर आपको 3 दिन में फ़ायदा मिल रहा है तो कोई भी दिक्कत नहीं है, तो उसके बाद आपको डॉक्टर के पास जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर 3 दिन से ज़्यादा आपकी बेबी को खांसी वगैरह हो रही है, बलगम है, तो आप डॉक्टर के पास जा सकती हैं। लेकिन मैं जो आपको 2 चीज़ें बता रही हूँ उससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो सबसे पहले, जो हम लोग व्रत में जो नमक खाते हैं, सेंधा नमक जो होता है, देखिए ये वाला सेंधा नमक, ये जो साबुत वाला सेंधा नमक जो होता है, आप उसका यूज़ कर सकती हैं। आप उसको देसी घी में, आप उसको पत्थर के पाटे पे घिस लें। देसी घी में, अगर देसी घी हो तो देसी घी में यूज़ कर सकती हैं, और नहीं तो आप उसको डालडे में भी लगा सकती हैं। घिस के आप बेबी की चेस्ट पे, जहाँ पे पसलियाँ होती हैं, आप उनमें अच्छे से थोड़ा सा पत्थर के पाटे पे घी में लगा के उसको घिस लें। इतना सा जब हो जाए तो आप बेबी की चेस्ट पे, जहाँ पे जो छाती होती है बच्चे की,
आप उसमें आप लगा दीजिए। तो अगर आप दिन में 2 बार इसे करती हैं, सुबह शाम करती हैं, बहुत रिलीफ मिलेगा, बहुत अच्छा होता है। इससे बलगम तुरंत निकल जाएगा, या तो बेबी पॉटी में निकाल देगा या बेबी को बलगम वाली उल्टी हो जाएगी या वो निकाल देगा। भी बहुत अच्छा है, इफ़ेक्टिव है। मैंने अपने बेबी के साथ किया है, आप देख सकते हैं ये घिसा हुआ है, मैं अपने बेबी के साथ कर रही हूँ। तो इसलिए मैंने आपको ये चीज़ बता रही हूँ कि मतलब ये मौसम ऐसा चल रहा है कि इस मौसम में बच्चों को खांसी, कभी सर्दी हो जाती है ज़्यादा, कभी गर्मी हो जाती है। तो अगर आपकी बेबी की पहली गर्मी है तो इन चीज़ों से आपको फेस करना पड़ सकता है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। ये एक चीज़ हो गई बलगम वाली खांसी के लिए। और दूसरी चीज़ मैं बता रही हूँ, आप अजवाइन ले लीजिए। अजवाइन की जो पोटली होती है, आप उससे भी बेबी की सिकाई कर सकते हैं। अजवाइन ले लीजिए आप, उसमें 7 से 8 जो लहसुन की जो कलियां होती हैं, आप उसको अजवाइन पे हल्का सा तवे पे भून लें। जब उसमें धुआं निकले आप किसी हैंकी ले लीजिए, हैंकी में आप उसको डालिए और पोटली बना लीजिए। और बेबी की यहाँ पे जो सीना होता है, छाती होती है, आप उस पर सिकाई कर दीजिए। आप दिन में 3 बार ये काम कर सकती हैं, आपकी बेबी की खांसी यूँ चुटकियों में दूर हो जाएगी। ये मैंने खुद मतलब किया है, तो ये बहुत फ़ायदा मिला है इस चीज़ से। तो अगर आपको है ऐसी परेशानी, आप भी फेस करें, बेबी को अगर ऐसी दिक्कत होती है तो बहुत दिक्कत हम लोग को ज़्यादा होती है, बेबी तो खांसता ही है, परेशानी बहुत ज़्यादा होती है। तो आप प्लीज़ ये चीज़ें 4-5 चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं, आप ज़रूर वो चीज़ें फॉलो करें। आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा, फ़ायदा 2 से 3 दिन में ही आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा हेल्पफुल लगा हो, पसंद आया हो, तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। प्लीज़ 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 सब्सक्राइब चैनल को कर दीजिए, बेल आइकन को हिट ज़रूर कर देना। और मेरी जो प्लेलिस्ट है बाकी बेबीज़ को लेके मैंने और अपनी प्रेगनेंसी से रिलेटेड भी वीडियोज़ बहुत सारे बनाए हैं, आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं जाके। और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो करने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना वो लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो मिलती हूँ ऐसे ही एक हेल्पफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने बेबीज़ का ख्याल रखिए। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।